सस्ते भाव में मकान का विज्ञापन देकर गरीबों को ठगने के आरोप में चौल माफिया गिरफ्तार वसई विरार में ऐसे न जाने कितने चाल माफिया और अवैध बिल्डिंग के बिल्डर हैं जो अलग अलग कंपनी बनाकर गरीबों को ठगने का काम कर रहे हैं और फिर ठगकर फरार हो चुके हैं वसई विरार क्षेत्र में अवैध चौल में रूम बनाकर सस्ते का लालच देकर गरीब नागरिकों से 24 लाख रुपए की ठगी की गई ठगी करने वाले चौल माफिया को मानिकपुर पुलिस ने गिरफ्तार किया है इस ठगी का मामला दर्ज होने के बाद पीड़ितों की संख्या में वृद्धि हुई है और आरोपियों द्वारा ठगी की गई रकम में भी इजाफा हुआ है पुलिस के मुताबिक जाज में सचिन सिंह आशुतोष उपाध्याय और प्रशांत मिश्रा शामिल है इन तीनों ने अवैध चौल निर्माण करके कंपनियों दक्ष एंटरप्राइजेस अवतार होम्स रिहांश बिल्डर्स और लक्षी एंटरप्राइजेस नामक कंपनी के जरिए चौदह लोगों को ठगा है चौल माफिया ने आर्थिक तंगी से जूझ रहे करी कई गरीब परिवारों को सस्ते मकान दिलाने का वादा करके उनका विश्वास तोड़ दिया है कई नागरिकों को कागज पर घर देने का वादा किया गया था लेकिन हकीकत में कुछ भी नहीं हुआ फिलहाल पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और उनके खिलाफ आगे की जांच जारी है वही पुलिस ने अपील की है की इन आरोपियों द्वारा ठगे गए व्यक्ति को मानिकपुर पुलिस थाने से संपर्क करना चाहिए मानिकपुर पुलिस में है दक्ष एंटरप्राइजेस अवतार होम्स रियान्स बिल्डर लक्ष एंटरप्राइजेसचे जे संचालक आहेत सचिन सिंग आशुतोष उपाध्याय आणि प्रशांत मिश्रा यांचे नावावर जर कुठे प्रॉपर्टी खरेदी असेल किंवा त्यांचे नावावरती जर काही इतर मोठ्या प्रमाणात मालमत्ता जर खरेदी असेल जागा असेल तर त्या त्या संदर्भामध्ये माणिकपूर पोलिसांना संपर्क साधल्यास जे गरजू आणि विधवा किंवा जे कष्ट करून लोकांनी पैसे गोळा करून जे स्वतःच्या हक्काचे घरं पाहिजे म्हणून ज्यांनी ज्या लोकांनी त्यांच्याकडे गुंतवणूक केली किंवा फ्लॅटसाठी पैसे दिले त्यांची रक्कम मिळेल जेणेकरून जी प्रॉपर्टी आहेत या संचालकांची ती जप्त करून त्यांची प्रॉपर्टी त्यांना परत देता येईल गुंतवणूकदारांना